हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ डॉली और मेरी चैनल लाइव विद डॉली पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक इम्यूनिटी बूस्टर लड्डू जो बच्चों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है। ये बच्चों की इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है और उन्हें कफ खांसी से पूरी तरह प्रोटेक्ट करता है। बच्चों को कफ और खांसी हो जाए या सर्दी जुकाम हो जाए तो उन्हें ये लड्डू देना बहुत फ़ायदेमंद रहता है। अगर आप डेली बेसिस पे लड्डू देते हैं बच्चों को तो उनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होती है, उन्हें सर्दी खांसी जुकाम से बचाव करती है। बच्चों के साथ साथ ही बड़ों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद है ये लड्डू। सो लेट्स स्टार्ट द रेसिपी, बट बिफोर स्टार्टिंग द रेसिपी प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। सो रेसिपी हम स्टार्ट करते हैं। अब लड्डू बनाने के लिए हमने 1 स्पून हल्दी पाउडर लिया है, 20 से 25 दाने काली मिर्च के लिए हैं जिनको हमने क्रश कर लिया है। ये 50 ग्राम गुड़ है जिन्हें हमने ग्रेट कर लिया है और ये 1 स्पून घी है। अब हम लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। पहले हम गुड़ ले लेंगे प्लेट में। इसमें अब हम काली मिर्च के दाने लेंगे, क्रश किया हुआ काली मिर्च। इसके बाद ये हल्दी, इन सबको आपस में अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम ये घी मिलाएंगे। घी को भी हम इसमें मिक्स कर लेंगे। अच्छी तरह से मिक्स कर लिया। मिक्स करने के बाद हम इन चीज़ों के छोटे छोटे स्मॉल बॉल्स बना लेंगे। अब हमने ये लड्डू प्रिपेयर कर लिए हैं। अब हम इन्हें एक एयर टाइट कंटेनर में भर के 7 डेज़ के लिए स्टोर कर लेंगे। अब 1 लड्डू इन द मॉर्निंग एंड 1 लड्डू इन द इवनिंग अपने किड्स को देंगे, जिससे उनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग होगी और सर्दी खांसी और कफ से उन्हें छुटकारा मिलेगा। और हम बड़े भी इस लड्डू को प्रेफर कर सकते हैं। अगर हमें गले में खराश या ईचिंग की प्रॉब्लम होती है तब हम भी ये लड्डू प्रेफर कर सकते हैं। So thanks for watching my channel and please like, share and subscribe my channel. So bye, thank you.